विपुल परिमाण में कोरेक्स एवं कफ सिरप जबत तीनोटी चारिचकिया गाड़ी जबत सहित 5 जन को अटक रखा जोड़ा थाना हिंदी हाईस्कल निकट में एक ग्यारेज तीनोटी गाड़ी विपुल परिमाण बेआईन कोरेक्स एवं कफ सिरप जबत कर सफल होती पुलिस। कौन सूत्रु खबर पाई पुलिस से ग्यारेज रे चढ़ाऊ करथिला एवं ग्यारेज रे थिबा गोटे स्कॉर्पियो 2टी बोलेरो गाड़ी प्राय 10 पेटी अधिक निशा द्रव्य जबत होता। यह कारबार संपृक्त अभियोग में 5 जन को अटक रखी तदंत आरंभ करिछि पुलिस। विपुल परिमाण में कोरेक्स एवं कफ सिरप जबत तीनोटी चारिचकिया गाड़ी जबत सहित 5 जन को अटक रखा जोड़ा थाना हिंदी हाईस्कल निकट में एक ग्यारेज तीनोटी गाड़ी विपुल परिमाण बेआईन कोरेक्स एवं कफ सिरप जबत कर सफल होती पुलिस। कौन सूत्रु खबर पाई पुलिस से ग्यारेज रे चढ़ाऊ करथिला एवं ग्यारेज रे थिबा गोटे स्कॉर्पियो 2टी बोलेरो गाड़ी प्राय 10 पेटी अधिक निशा द्रव्य जबत होता। यह कारबार संपृक्त अभियोग में 5 जन को अटक रखी तदंत आरंभ करिछि पुलिस।